हेलो गाइस, आज गांव में इंद्रधनुष दिखाई दे रहा है। और देखिए, पहले मानसून के पहले बारिश में कितना शानदार आपको ये इंद्रधनुष दिखाई दे रहा है, लग रहा है। और आसमान में इस तरफ से आपको दिखेगा थोड़ा सा गौर से, तो इस तरफ से आपको पूरा हम दिखवाने का कोशिश कर रहे हैं, जो कि बहुत ही शानदार लग रहा है। और ये मानसून का दर्शाता है कि इस साल कितना बारिश होने वाला है। अनुभव जैसे कि कुछ पुराना लोग का कहना है कि इससे ये दर्शाता है जैसे कि बारिश होने वाली है, या तो इस साल खूब होगी वरना नहीं होगी। तो ये आज हम आपको दिखा रहे हैं इंद्रधनुष, जो कि देखिए अब विलुप्त होने की कगार पे है। और ये वीडियो आपको हमेशा और बार बार नहीं मिलता है, इसके लिए आप लोग फॉलो कीजिए। यानी इस ब्लॉग को मिलेंगे आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।